अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, मैं आपकी खिदमत में डॉक्टर दान इलियास आपको अपने चैनल में खुश आमदीद कहता हूँ। आज मैं जो टॉपिक लाया हूँ मेरे भाई, मौसम के लिहाज से लाया हूँ कि आजकल मौसम जितना ख़राब हो रहा है कि लोग कुछ ठंडा पानी या ठंडी बोतलें या ठंडे मशरूबात इस्तेमाल कर लेते हैं, तो उनका गला ख़राब हो जाता है, खांसी वगैरह का मसला हो जाता है। और जिनका वो एंटीबायोटिक यूज़ करते हैं तो वो वक्ती तौर पे यूज़ कर रहे होते हैं, उनका कुछ फ़ायदा फ़ाका नहीं हो रहा। तो ये टोटका है जो आप ये घर में बना सकते हैं, इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका इंशाअल्लाह ताला बहुत ज़बरदस्त फ़ायदा होगा। जिसको चेस्ट इन्फेक्शन हो जाती है, खांसी हो जाती है, गला ख़राब हो जाता है, तो उसके लिए क्या करना चाहिए मैं आपको समझा देता हूँ। ये आपको घर में आसानी से ये चीज़ मिल जाएगी जो आप बनाकर इस्तेमाल करेंगे, और इंशाअल्लाह ताला इसका कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है। इसका बहुत ज़बरदस्त फ़ायदा होगा। गला भी ठीक हो जाएगा, गले में जो खराश वगैरह होती है वो भी ठीक हो जाएंगे। मेरे भाई, आपको आइटम की तरफ आते हैं। जो चैनल को मेरी पहली दफ़ा देख रहे हैं वो चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल का बटन दबा दें। अगली वीडियो तक आपको इंशाअल्लाह ताला जो है ना लेटेस्ट अच्छी से अच्छी वीडियो आपको मिलती रहेंगी। ये देखें, आइटम की तरफ आते हैं। ये लेके अदरक लेनी है आपने। अदरक जो है ना, अदरक की इसको कुचलना है, इसका रस निकालना है, अदरक का रस ले लेना है। और शहद ले लेनी है, ठीक है। शहद कोई अच्छी कंपनी का ले लें, अगर आपको अच्छी कोई नहीं मिलती, कोई जैसे बेरी का शहद या दूसरा शहद नहीं मिलता आपको, तो आप लोकल जो है बाजार से ले लें, ठीक है। तो शहद का ये जो इसका रस होगा, अदरक का जो रस है वो निकाल कर उसका, ठीक है, उसमें शहद मिक्स कर देनी है, ठीक है। उसको 1 चम्मच सुबह 1 चम्मच शाम लेना है। इंशाअल्लाह ताला ये जो गले की खराश है, गला जो ख़राब हो जाता है, जो सीने के अमराज वगैरह हैं, ये इंशाअल्लाह ताला ठीक हो जाएगा मसला। और कोशिश करनी है ठंडा पानी नहीं पीना, ठीक है। अगर कोई लोग बाइक पे सफ़र करते हैं तो मास्क यूज़ करें, ठीक है। और अपने जब सोने लगें तो सबसे बड़ी बात ये होती है कि लोग जैसे बाइक पे होते हैं या पूरा दिन आलूदगी में होते हैं, रोड पे जैसे बहुत ज़्यादा धूल वगैरह होती है, तो वो ऐसे सो जाते हैं। वैसे ना किया करें, आप कम से कम जाके कुली किया करें, गरारे किया करें, ठीक है। और उसके बाद नाक में पानी डाला करें, अच्छी तरह उसको साफ़ किया करें, फिर जाके सोया करें, ठीक है। और सबसे अच्छी चीज़ ये है कि परहेज़ भी साथ करना चाहिए। ठंडे पानी से परहेज़ करें, ठंडी बोतलों से परहेज़ करें, ठीक है। चाय का 1 कप लिया करें सुबह नहार मुँह। खाना खाने के बाद सॉरी लिया करें, नाश्ते के बाद एक चाय ले सकते हैं आप। तो बाकी कोई मसला हो तो मेरा नीचे नंबर दिया गया है, इस पे आप रब्ता कर सकते हैं। अगली वीडियो तक मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह नेगेबान। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।